ये एक मोबाइल है हम लोग के पास, इसमें इसका कनेक्टर ख़राब है, ये वाला आप लोग देख सकते हैं। इसी को चेंज करना है ना। तो चलो इसको हम भैया के पास लेके चलते हैं, बनाएंगे। कैसा हो गया मोबाइल वाला? इसका कनेक्टर खराब है, डिस्प्ले कनेक्टर बन जाएगा ना, बनाते हैं। डिस्प्ले कनेक्टर काम हो गया ना, यहाँ वो देखिए भैया बनाएंगे। यहाँ पर टूट गया ना, इसलिए काम नहीं करेगा ये डिस्प्ले। इसका सेम हमारे पास इसका पुराना वाला डिस्प्ले कनेक्टर निकालेंगे और इसमें फिट कर देंगे, इसके बाद मोबाइल चालू हो जाएगा। अब ऐसा करते हैं, पहले पुराना कनेक्टर को निकाल लेते हैं साफ से बढ़िया, सफाई से बढ़िया। चालू बंद हो गया, चलो चालू सफाई से निकालेंगे इसके पुराना कनेक्टर को, इसको निकाल के इसमें लगाएंगे बढ़िया। ठीक है, ये वाला कनेक्टर को निकाल के इसमें लगाएंगे। अब थोड़ा रोक देना वीडियो, इसको निकालेंगे। स्टार्ट। ये पेस्ट है, पेस्ट को हम लोग यहाँ चिपका दें ताकि कनेक्टर को सफाई से जल्दी निकाल देता है। इसके बाद इसको ऐसा रखते हैं गरम में, सावधानी से बढ़िया चिमटी पकड़ के हल्का से गर्म करेंगे बढ़िया, सावधानी से इसको निकालेंगे आराम से, धीरे से गर्म होके ये निकल जाएगा बढ़िया। तो काट दे, वीडियो बड़ा बन जाएगा नहीं तो। चलो अबे अभी कनेक्टर हम आराम से धीरे धीरे करके निकाल देंगे बढ़िया। ये देखो हल्का से निकल गया, उसको निकल गया हमारा कनेक्टर, धीरे से निकाल दूसरा का भी निकालना पड़ेगा। ये पुराना कनेक्टर भी हमने निकाल दिया पूरा सफाई के साथ है। देखो ये पूरा ख़राब हो गया तो निकाल दिया। अभी ये सोल्डिंग करेंगे। थोड़ा सा हिल गया है क्या कौन सा कनेक्टर? तो नहीं हिला, हिलने के बढ़िया है, पुराना कनेक्टर है, अब लगेगा। अच्छा है पुराना। अब इसको निकाल के इसको लगाएंगे। अब कनेक्टर को हम लोग निकालेंगे, बस इसमें बैठा देंगे आराम से करना। चिमटी वाला पतला वाला चिमटी, तब होगा काम बढ़िया। हो गया बढ़िया, बैठा देंगे, बैठा बढ़िया। बैठ गया बढ़िया। तो गाइस ये नया कनेक्टर लग गया है, और इसको साफ करके और इसको फिट करके देखते हैं चालू होगा कि नहीं। फिट हुआ कि नहीं हुआ देखते हैं, अगर चालू बता दिए तो ठीक है। तो गाइस आ गया, इसका डिस्प्ले बंद हो गया था, उसको वापस से चालू किए हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।